अरे ये तो डिवाइस है, मोरफो डिवाइस है। मोरफो डिवाइस है। तो तोड़ रहे हो इसे? तोड़ नहीं रहे तो खोल रहा हूँ। खोल रहे हो इसे? तो इस तरीके से मार मार के खोलोगे तो टूट जाएगा। नहीं टूटेगा, बढ़िया सॉलिड मटेरियल का बना हुआ है। और क्या कहते हैं, यहाँ पे आधार सर्विस बहुत जल्दी लेने वाले हैं। आधार सर्विस भी हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे। अभी यहाँ पे इनके मोरफो डिवाइस में प्रॉब्लम है। डिवाइस को सही करेंगे हम। अच्छा, डिवाइस को आप सही करेंगे। इसको खोलने का आसान तरीका है। डिवाइस ये तो पहले से सेट आती है, आपने जैसे हथौड़ी से मार मार कर तोड़ दिया इसे। हथौड़ी से इसे करेंगे यहाँ से। हाँ, यहाँ से थोड़ा थोड़ा प्रेस करेंगे, धीरे धीरे इसका लॉक खुलेगा। अच्छा ठीक है, यहाँ से हम करेंगे, ये देखिए खुलने लगी है। ऐसे मारने से खोलेंगे और फिर एक पेचकस की मदद से इसको यहाँ से डालेंगे हल्का सा, और ये ऐसे करते चले जाएंगे और ये अच्छा कर देंगे ऐसे। ठीक और है। ये अभी मोरफो आपके देख, आप अगर आपकी मोरफो ख़राब होती है तो आप उसे खोलने से कतराते हैं, डरते हैं कि इसे खोलेंगे तो ये और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। लेकिन इन्होंने देखिए खोल दिया है इसे, पीट के ठोक के कैसे भी। और ये देखिए यहाँ पे ये पलट के क्या है इसके ये यहाँ पे इसका जॉइंट होता है। अच्छा देखिए यहाँ पे एक जैक लगा हुआ है ओनली। हाँ। तो और इस ये जैक को यहाँ से निकाल देना है। हाँ, ये जैक निकल गया, अब ये फ्री हो गई। अब हम बारीक इसमें जैक है ये इसका जैक है, बिल्कुल बारीक जैक है थोड़ा सा, बस यही जॉइंट है। तो इस केबल को आप चेंज करेंगे नहीं? अब नए केबल लगाएंगे इसके। नई केबल लगा देंगे, हो जाएगा सही है, हो जाएगा। अच्छा तो अब दोस्तों नए केबल का जैक सेम होगा। हाँ, नई केबल का जैक और भी उसको लगाते समय ये ध्यान रखना है बस कि वो आराम से, ज़बरदस्ती नहीं करनी है। इसको आराम से केबल के जैक को फिर इसमें लगा देना है। लगा देना है। अगर ऐसा नहीं आएगा तो इधर से पलट कर लगा दो। मतलब इसी हिसाब से लगा रहा है हाँ, जैसे जैसे वो फिट हो। आराम से फिट हो सकता है। ये देखिए सही आ गया। हाँ, अब इसे दबा दें हल्का हल्का। अच्छा ये अब जगह आपका फिट हो गया। दूसरी केबल लगा दिया आपने। दूसरी केबल सेट हो गई। अब इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लो। मोरफो हो गई है। अब आप इस मोरफो को जब इसे प्लग इन करेंगे तो ये देखिए चल गई। मतलब केबल चेंज करना था बस ओनली। बस केबल चेंज करना था। अगर आपकी मोरफो ख़राब होती है, आपको उसे फेंकना नहीं है, आप आसानी से उसमें दूसरा लीड लगा सकते हैं, दूसरी केबल लगा सकते हैं। ठीक है, वैसे ये केबल परचेज कर सकते हैं इसको? हाँ, ये आपके नज़दीकी जहाँ भी बड़ी दुकान हो गई हाँ, लैपटॉप वगैरह के, वहाँ से परचेज कर सकते हैं इसे। अच्छा अच्छा। तो ये लगभग 250 से 300 रुपये की रेंज में आएगी। वो 3-3 हज़ार की डिवाइस डिवाइस है। 3000 की है तो 200-250 रुपये में आप खुद ही कर सकते हैं। नहीं तो कहीं करवाएंगे तो 500 रुपये वो रिपेयरिंग के मांगेगा इसके। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।